अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अज़हर खोखर और इस टाइम मैं मौजूद हूं अल कबीर डेवलपर्स के सबसे बेहतरीन प्रोजेक्ट द लाइफ इनक्लेव में। द लाइफ इनक्लेव में आपको मिलने जा रहे हैं 3 मरला के ऑन ग्राउंड रिहायशी प्लॉट्स, जिसकी बुकिंग अमाउंट सिर्फ 4 लाख रुपया और इसी बुकिंग अमाउंट के साथ साथ आपको आपके प्लॉट का कब्जा दे दिया जाएगा। खाली बुकिंग ही नहीं करवानी, नाल इटा भी लैके आनिया जे मकान नीचे बनाना। अगर आप भी सिर्फ 4 लाख रुपए में अपने प्लॉट के मालिक बनना चाहते हैं और अपने घर का ख्वाब पूरा करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर्स पे राब्ता करें। बहुत शुक्रिया। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह हाफिज।